हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रियल सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वॉशिंग मशीन की टब को छूने से या वॉशिंग मशीन की बटन को छूने से करंट क्यों मारता है और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं, और करंट आ रही है तो उससे हम कैसे बच सकते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो को देखते रहेंगे पूरी लास्ट तक, ताकि हम वॉशिंग मशीन में जो करंट आ रही है उस प्रॉब्लम को बहुत सरल और आसान तरीके से हम सॉल्व कर सकेंगे। दोस्तों, वॉशिंग मशीन की अगर बटन को छूने से करंट आ रही है या वॉशिंग मशीन में रखी पानी और इसमें जो कपड़ा है उसको छूने से करंट आ रही है, तो हम यहाँ पर ये ध्यान देंगे कि तो टब को छूने पर यहाँ पर करंट आ रही है तो कैसे हम बच सकते हैं। दोस्तों, ये जो करंट होती है रिटर्न करंट होती है, जो कि नॉर्मल एक अर्थिंग की जैसा करंट होती है। तो अगर हम चप्पल पहन लेते हैं, चप्पल पहनने के बाद इसमें रखी पानी या कपड़े को हम हाथ से छूते हैं या यहाँ पर जो बटन में करंट आ रही है उसे हम हाथ लगाते हैं, तो वो जो करंट है वो हमें नहीं लगेगी। दोस्तों, चलिए देखते हैं कि करंट आखिर क्यों आता है, इसके बारे में हम देखते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम वॉशिंग मशीन की पीछे वाली कवर को पहले ही खोल कर रखा है वीडियो में दिखाने के लिए। चलिए देखते हैं कि आखिर करंट क्यों आता है। मोटर्स, वायर्स या किसी भी पार्ट को छूने से पहले वॉशिंग मशीन की प्लग को अलग कर लें, स्विच को ऑफ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम चेक करेंगे, मोटर को देखेंगे कि वॉशिंग मशीन में आखिर करंट क्यों आती है। चलिए समझते हैं। जो स्पिन टप है उसमें से कई बार पानी जो है इस स्पिन वाली मोटर के ऊपर आती है, जो कि मोटर गीली हो जाती है, और यहाँ पर जो करंट है वो रिटर्न करंट आती है। जब वो पूरी बॉडी में आ जाता है तब हम उसको गीला पैर से छूते हैं तो हमें करंट या शॉक मारने का चांसेस ज़्यादा बढ़ जाती है। दोस्तों, अगर हम इसको चप्पल पहनकर छुएंगे तो इसकी करंट हमें नहीं लगेगी। दोस्तों, चलिए देखते हैं कि यहाँ पर जो करंट आ रही है उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कुछ मोटर्स में अर्थिंग की वायर्स नहीं लगी होती है या अर्थिंग का वायर जो है कट गया होता है। तो हमें सिंपल यहाँ पर चेक करना है कि अर्थिंग की वायर जुड़ी है या नहीं। तो यहाँ पर हम अर्थिंग की वायर को ढूंढकर इसे हमें वापस जोड़नी है। उसके बाद हमें चेक करना है जिस 3 पिन से हम वॉशिंग मशीन को चला रहे हैं उसमें अर्थिंग की वायर्स कनेक्टेड हुआ है या नहीं। अगर नहीं हुआ है तो हमें 3 पिन वाली टॉप लगानी है, जिसमें अर्थिंग की वायर को हमें पूरी बोर्ड तक लेके जानी है। दोस्तों, इस तरह से हम वॉशिंग मशीन में जो करंट आ रही है उसको सॉल्व कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 3 यहाँ पर हम देखते हैं कि जिस प्लग पर हमारी वॉशिंग मशीन चलती है तो हमें सिंपल इतना ही करना है, इस तरफ जो वायर्स लगी है उसे पलटी करके इस तरफ लगानी है और इस तरफ की वायर्स को पलटी करके इस तरफ लगाते हैं। तो दोस्तों, इससे ये होगा कि इसमें जो आ रही जो करंट है वो पलट जाएगी और इस तरह से वॉशिंग मशीन की जो बॉडी में करंट आ रही है वो बंद हो जाएगा। दोस्तों, इस तरह से बहुत सिंपल और आसान तरीके से वॉशिंग मशीन की बॉडी में जो करंट आ रही है उसे सॉल्व कर सकते हैं। हमारा वीडियो अच्छी लगे या आपकी काम आए तो इसे आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और हम फिर मिलेंगे वॉशिंग मशीन से जुड़ी एक नई जानकारी लेकर। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।